हमारे पास देख रहे हैं 3 ड्रोन्स रखी हुई है। एक ड्रोन है जो सेंसिंग करता है, फोटोग्राफी करता है, कैमरा लगी हुई है। उसी से आपको उसकी क्रॉप की हेल्थ पता चलता है, कौन सी स्टेज में है। और दूसरा जो है उसमें पेस्टिसाइड, लिक्विड नाइट्रोजन या कुछ भी डाल के आप स्प्रे कर सकते हैं। उसी के लिए सारे SOP हम बना रहे हैं IRE में। कोई भी चाहे फार्मर लाइक FPOs है, कोई भी फार्मर चाहे ट्रेनिंग करने के लिए वो नियरेस्ट KVK को जाके कांटेक्ट करे या कृषि संबंधी डिपार्टमेंट में जाके कांटेक्ट करे। वो बता देंगे कि कहाँ पे आपको ट्रेनिंग लेनी है। ट्रेनिंग ना लेने से ये बहुत विपज्जनक है। ट्रेनिंग ज़रूरी है।